वेलकम फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल गुरप्रीत बाजवा में। और आज हम आपके लेकर आए हैं जॉब्स जो है मोबाइल क्रेन की। जो मेरे दोस्त ऑपरेटर की लाइन पर लगे हुए हैं, चाहे वो ड्राइवर हैं, चाहे जेसीबी ऑपरेटर हैं, चाहे पॉकलैंड है, वो जानते होंगे मोबाइल क्रेन के बारे में। मोबाइल क्रेन का जो हमारे पास अभी रिक्वायरमेंट आई है ये है दुबई के लिए। दुबई की जो बीवर गल्फ़ कॉन्ट्रैक्टिंग कंपनी है, वहाँ पर मोबाइल क्रेन ऑपरेटरों की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। और अगर आपके पास दुबई का मोबाइल क्रेन का लाइसेंस है तो बहुत अच्छी बात है, आपको पहल होगी, प्रेफरेंस होगी। अगर आपके पास दुबई का नहीं है, जहाँ इंडिया का लाइसेंस है मोबाइल क्रेन का, आपके पास एक्सपीरियंस है, तो आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं, जहां पर जा सकते हैं। इस जॉब की जो कि सैलरी है वो है 2000 दिरहम्स। 8 घंटे का काम है, 2000 दिरहम सैलरी है। और ये बनती है इंडिया की 40,000 रुपये प्लस ओवर टाइम है। ओवर टाइम जो आपको मिलेगा, ठीक है, ये तो हमने बताई आपको बेसिक सैलरी की बात। ओवर टाइम के पैसे आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे। और इसके अलावा अगर हम बात की जाए, जो खाना है आपका, फूड है, वो सारा कंपनी की तरफ से है। रूम से कंपनी तक आने के लिए और कंपनी से रूम तक जाने के लिए जो ट्रांसपोर्टेशन है वो कंपनी की तरफ से बिल्कुल फ्री है। और इसके अलावा अगर आप कभी बीमार होते हैं, जब मेडिकल कोई इंजरी होती है, तो उसका भी सारा का सारा खर्चा कंपनी ही उठाएगी। इट्स मीन मेडिकल फ्री, राइट। और दुबई में ये जॉब आई हुई है, बहुत ही अच्छी जॉब है ऑपरेटर्स के लिए जो मोबाइल क्रेन चलाते हैं। जहाँ जाना चाहते हैं, कोई विदेश में जाना चाहते हैं, गल्फ़ कंट्री में जाना चाहते हैं मोबाइल क्रेन के लिए, तो ये उनके लिए बहुत ही सुनहरी मौका है, वो जा सकते हैं इस जॉब पे। और इस वहाँ पर जाके अपना जो फ्यूचर है ब्राइट कर सकते हैं, वहाँ एक्सपीरियंस ले सकते हैं। फिर वहाँ पर आफ्टर 2 ईयर आपकी सैलरी जो भी है 10% उसका बढ़ता जाएगा, राइट। और बहुत अच्छी जॉब है, कम पैसों में। अगर हम बात करें कम पैसों में, हमने को 50,000 की सैलरी लेनी है, तो वो दुबई में ये बहुत ही अच्छी जॉब है, आप जा सकते हैं। आपको बहुत ही अच्छा माहौल, बहुत ही अच्छा एटमॉस्फेयर वहाँ पर मिलेगा, ठीक है। आपका आने जाने का जो भी ट्रांसपोर्टेशन होगा घर से लेके वहाँ तक, सब आपको कंपनी प्रोवाइड करेगी। और हाँ, कंपनी की जो ये इंटरव्यू है ये पंजाब में ही होगी। ये इंटरव्यू पंजाब में ही होगी। पंजाब में ये कहाँ पर होगी, किस होटल में होगी? अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस इंटरव्यू के लिए, अगर आप चाहते हैं ये इंटरव्यू देनी, या आपका कोई ब्रदर, कोई फ्रेंड जहाँ इसमें जाना चाहता है, तो वो हमें कमेंट में लिख सकता है कि कुछ भी अगर पूछना है इस इंटरव्यू के बारे में, कि ये इंटरव्यू कहाँ है, कुछ भी है। क्योंकि इस इंटरव्यू हम ही करवा रहे हैं। और इसका जो होटल है वो हम अभी हायर करने वाले हैं, तो ये हमने वीडियो पब्लिश कर दी है, ताकि इसकी जो इंटरव्यू की जो डेट है तब तक ये आप सभी के पास पहुंच जाए। और आप फिर हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं कि इंटरव्यू ये जो है ये कहाँ पर होने वाली है। तो हम आपको ज़रूर बताएंगे कि ये इंटरव्यू हमने कौन सा होटल लिया हुआ है। और अब हम कोशिश करेंगे होटल को भी 1-2 दिन में हम रेंट पे जो भी जहाँ पर लेना है, जहाँ पर विदेशी डेलीगेशन आएंगे, वो हम लेने वाले हैं जल्द ही। और उसकी वीडियो भी हम आपको अपलोड कर देंगे, राइट। और बाय द वे, अगर हम वीडियो अपलोड ना कर पाए तो आप कमेंट करेंगे, तो कमेंट का रिप्लाई आपको बहुत ही जल्द ऑन दी स्पॉट ही हम कहेंगे, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो बस आप देख सकते हैं जो इंटरव्यू, आपका जो लाइसेंस चाहिए इंडिया का, जरूर लाइसेंस कंपलसरी है। एंड क्वालिफ़िकेशन जो है आपकी +2 चलेगी। और पासपोर्ट इंडिया का जो है ESNR होगा या दूसरा होगा, दोनों बोथ आर अलाउड। ओके दोस्तों, चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल के साथ जुड़े रहें।
और इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और कुछ पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हैं। ओके बाय।